दोस्तों, आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सभी ठीक होंगे। और आज मैं यहाँ बनाने जा रहा हूँ एक छोटी सी वीडियो। तो दोस्तों, आप यहाँ देख ही सकते हैं। और दोस्तों, आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी है। तो दोस्तों, अब मैं तो आ गया हूँ यहाँ। तो दोस्तों, अभी देख सकते हो। और मैंने और टाला मंदिर की भी वीडियो बनाई होगी। और मैं इसी जगह इसी टाइम पर टाला मंदिर की वीडियो बनाऊंगा और आपको दिखाऊंगा अभी ही। तो चलिए दोस्तों, आप मेरे पूरे चैनल पर जाना @PRIXIJRIAL पर। तो आपको ये वाली वीडियो जो मैं इसके बाद बनाने जा रहा हूँ वो मिल जाएगी। तो अभी हम इसको कट करते हैं और एक और बनाते हैं। आज नहीं मिलते अगली वीडियो में। तो मैं टाला मंदिर की वीडियो आपको बनाकर भेजता हूँ और पूरा जूम करा के दिखाता हूँ।